बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, कुरान और हदीस में जिन चीज़ों को ममनू करार दे दिया गया, इनमें से एक चीज़ असराफ भी है। मुतादिद मकामात पर इससे मना फरमाया गया और इस अमल की इंतहाई शदीद मजम्मत की गई। इरशाद फरमाया गया, ए आदम की औलाद, तुम मस्जिद की हाजिरी के वक्त अपना लिबास पहन लिया करो और खाओ और पियो और हद से न निकलो। बेशक अल्लाह हद से निकलने वालों को पसंद नहीं करता। असराफ के मानी है बेजा फजूल खर्ची करना, किसी चीज की नमूदो नुमाइश करना। ये तो गुनाह है ही, मगर साथ ही नमूदो नुमाइश को दूसरों पर जाहिर करना और भी ज्यादा बुरी बात है। इरशाद बारी ताला है, और कराबत वाले को और मस्कीन और मुसाफिर को उसका हक दे दो और माल को फजूल मत उड़ाओ। बेशक माल को फजूल उड़ाने वाले शैतानों के भाई हैं और शैतान अपने रब का नाशुक्रा है। इन अहकामात और हिदायत से वाज़ेह हो जाता है कि अल्लाह ताला फजूल खर्ची को पसंद नहीं फरमाता, मगर फिर भी मुसलमान उनके पीछे पड़े हैं। मगर इससे भी बड़ा गुनाह है किसी पर झूठा इल्जाम लगाना, और हर झूठे इल्जाम की शुरुआत शक की बिना पर होती है। नाज़रीन, ऐसा ही शक एक शख्स ने डॉक्टर जाकिर नाइक पर भी किया था, जिसका उन्होंने बहुत तफसील से जवाब दिया और शक करने वाले के तमाम शुबहात को दूर किया। यूट्यूब पर सवाल जवाब के सेशन में डॉक्टर जाकिर नाइक सवालों के जवाब दे रहे थे, जहां उनसे ये सवाल किया गया कि हम जानना चाहते हैं कि नवंबर 2023 में नाइजीरिया में लेक्चर के दौरान सोशल मीडिया पर प्राइवेट जेट तैयारे में प्रवास करते हुए और बुलेट प्रूफ कार में सफर करते हुए आपकी तस्वीर पोस्ट करने का मकसद क्या था? क्या ये इसराफ नहीं है? हम आपसे मोहब्बत करते हैं, आपकी दावत से मोहब्बत करते हैं, मगर आपके ऐशो इशरत और इंसाफ का क्या मकसद था? क्या ये चीज बुरी नहीं है? नाज़रीन, ये सवाल किसी शख्स ने व्हाट्सएप पर किया था। डॉक्टर जाकिर नाइक इस सवाल को पढ़ते हुए मुस्कुरा रहे थे। उन्होंने इस सवाल के जवाब देते हुए कहा कि ये बहुत ही आम सवाल है। ये मेरे लेक्चर टूर का हवाला दे रहे हैं जो 29 अक्टूबर से 10 नवम्बर तक नाइजीरिया में 2 हफ्ते के लिए था। ये लेक्चर टूर बहुत कामयाब था। मुझे याद है कि मैंने सोशल मीडिया पर 2 मरतबा प्राइवेट जेट की तस्वीर पोस्ट की। इन पर हजारों की तादाद में कमेंट्स आए और अल्हम्दुलिल्लाह इनमें से ज्यादातर ये कह रहे थे कि माशाअल्लाह, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, अल्लाह आपको मजीद नेमत दे। 99% से ज्यादा तबसरे मुस्बत थे। चंद तबसरे ऐसे आए कि वो ये कह रहे थे कि क्यों प्राइवेट जेट पर सफर कर रहे हैं, क्या ये इसराफ नहीं है? इसलिए मैंने आज इस सवाल का इंतखाब किया कि इसका जवाब पहले दे दूं। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि जब तुम खैरात करते हो और इसका ऐलान करते तो ये अच्छा है, मगर जब तुम्हारा सदका राजदारी के साथ पहुँचे तो ये बेहतरीन है। हदीस में कहा गया कि जब दायां हाथ दे तो बाएं हाथ को मालूम ना हो कि क्या दिया है, मगर इसका ये मतलब नहीं कि ऐलान करने की इजाजत नहीं है। ये आपके मकसद पर मुनहसिर है। अगर आपका मकसद दिखावा करना है तो ऐलान करना अच्छा नहीं, लेकिन अगर आपका मकसद दूसरों की हौसला अफजाई करना है तो ये वाकई अच्छी बात है, क्योंकि आपका असल मकसद ये है कि दूसरे लोग भी खैरात में शामिल हों, दूसरे लोगों को भी सवाब मिल जाता है। मेरा यह कहने का मकसद है कि मैंने 2 हफ्ते कबल एक सियासतदान के खिलाफ मुकदमा जीता। वो पयांग का डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर था और अदालत ने मुझे 1.52 मिलियन रंगेट देने का फैसला दिया। ये 3,20,000 अमरीकी डॉलरों के बराबर रकम बनती है। मैंने ये रकम मुकम्मल तौर पर फलस्तीन के लिए अतिया कर दी थी। मेरा ये बताने का मकसद है कि दूसरे भी हौसला अफजाई लें और फलस्तीन कॉज के लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। अब तक मैंने प्राइवेट जेट में अपनी तस्वीर शाया की थी। मैंने इस जहाज के लिए एक पैसा भी अदा नहीं किया। मेरा मेजबान प्राइवेट जेट में सफर कर रहा था। इसमें 13 सीटें थी, तो मैंने और मेरी फैमिली ने भी इसमें सफर किया। अगर हम इस जहाज में न जाते तो हमें कमर्शियल जहाज पर जाने के लिए टिकट के पैसे देने पड़ते, जो बच गए। तो ये कहना कि मैंने इसराफ किया, ये गलत है। मैंने फजूल खर्ची नहीं की, बल्कि अपने पैसे बचाए। If you talk about extravagance, let me tell you, I did not pay a single penny for this private jet plane. The host was flying in the private jet plane. There were already 13 seats. So me and my family joined them. If we wouldn't have joined them, maybe we would have to pay for the flight ticket by going by a conventional or a commercial plane. So to say that I spent extra is totally wrong. I did not spend extra, I saved money. So it's not extravagance at all. डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि मैं हमेशा कहता हूं कि आपकी जिंदगी सादा होनी चाहिए। बेशक आप प्राइवेट जेट ले सकते हैं, मगर फिर भी सादगी के साथ आप जिंदगी गुजारें। अल्लाह के फजल से मैं फर्स्ट क्लास में सफर कर सकता हूं, मगर मैं कहता हूं कि बेशक आप अफोर्ड कर सकते हैं, मगर इकोनॉमिक क्लास में सफर करें और फर्स्ट क्लास की टिकट की रकम बचाकर आप खैरात कर सकते हैं। मैं भी यही करता हूं। मैंने अपनी पूरी जिंदगी में सिर्फ एक मरतबा ही फर्स्ट क्लास का सफर किया है, क्योंकि इस वक्त में इमरजेंसी में जाना था और इकोनॉमी की टिकट दस्तयाब नहीं थी। ये पहली मरतबा
मर्तबा था जब मैंने फर्स्ट क्लास के लिए खुद पैसे अदा किए। ये अलग बात है कि जब मुझे बुलाता है तो फर्स्ट क्लास का टिकट भी भेज देता है, तो मुझे इस टिकट पर सफर करना चाहिए। ये अलग बात है कि जब कोई मुझे बुलाता है तो फर्स्ट क्लास का टिकट भेज दे तो मुझे इसी टिकट पर सफर करना होता है, वो फर्स्ट क्लास का हो या इकोनॉमी का। मैं प्राइवेट जेट में भी बहुत मर्तबा सफर कर चुका हूँ, मैंने कभी इसका मुतालिबा नहीं किया, मगर यह सहूलत मुझे मेजबान की तरफ से दी गई। आजकल ये ट्रेंड बन चुका कि दुनिया गुलकारों अदाकारों को फॉलो करती है तो वो अपने प्राइवेट जेट की नुमाइश करते हैं। मेरा तस्वीर पोस्ट करने का मकसद ये था कि देखें, अल्लाह की राह में चलेंगे तो इन्हें भी नवाजा जाता है। जरूरी नहीं कि आप गुलकार, अदाकार या खिलाड़ी ही हों तो प्राइवेट जेट में सफर कर सकते हैं। अल्लाह ताला के रास्ते में काम करते हुए भी आप नवाजे जाते हैं। That unfortunately most of the people follow, they are those who are not on the straight path, whether they be rock singers, whether they be actors, whether they may be dancers, whether pop singers or maybe sportsmen, etc. So what we find that this trend is there. So the reason I did is that Alhamdulillah, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, in the post it says Alhamdulillah, mashallah, that is the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, when you find that normally these things happen with those celebrities, which people look up to. So here my reason main was posting it to see that Allah subhanahu wa ta'ala gives the niyama even to his servants. डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि अल्लाह ताला के रास्ते में चलें तो आखिरत में ही नहीं बल्कि दुनिया में भी आपको अल्लाह ताला बहुत नवाजता है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि फिर जब हज के अरकान अदा कर चुको तो अल्लाह को याद करो जब तुम अपने बाप दादा को याद किया करते थे, या उससे भी बढ़कर याद करना। फिर बाज तो ये कहते हैं कि हमारे रब हमें दुनिया में दे और इसके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। मैंने अल्लाह ताला के लिए अपनी जिंदगी की कुर्बानी दी है ताकि मुझे आखिरत मिले, मगर अल्लाह ताला का इतना करम है कि उसने आखिरत के साथ मुझे दुनिया में भी नवाज दिया है। मुसलमानों के लिए सबसे बेहतरीन रोल मॉडल आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इनके बाद दीगर अंबिया, फिर खुलफाए राशिदीन है, इनके बाद सहाबा कराम है, फिर इनके बाद वालिदैन है। अल्लाह ताला अपने बंदों को नवाजता है, कमजोरों को ताकतवरों पर फतह देता है। 1400 साल पहले की मिसालें हैं और 20 साल पहले की भी। दुनिया के सबसे अमीर तरीन मुल्क अमरीका ने अफगानिस्तान पर कब्जे की कोशिश की थी। तालिबान को शिकस्त देने के लिए $1 ट्रिलियन खर्च किए, मगर उन्हें फतह नहीं मिली। ये एक मिसाल है कि लोग अल्लाह ताला की राह में जद्दोजहद करते हैं तो उन्हें फतह मिलती है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि भाई ने सवाल में बुलेट प्रूफ गाड़ी का और गार्ड्स का भी लिखा। इसमें सफर करने का मेरा मकसद ये नहीं था कि कोई मुझ पर हमला करने वाला था, बल्कि ये प्रोटोकॉल था जो रियासत ने दिया था। मुझे याद है कि जब मैं गमीबिया गया तो वहाँ के सदर ने मुझे बहुत ज्यादा इज्जत दी। चीफ प्रोटोकॉल ऑफिसर ने बताया कि जो प्रोटोकॉल आपको मिला है वो रियासती सरबराहान को भी नहीं मिला। इंडोनेशिया गया और वहाँ लैंड करके होटल तक गया तो हर 50 मीटर पर एक पुलिस वाला था। सैकड़ों या हजारों पुलिस वाले सड़कों पर मौजूद थे। मैं हैरान रह गया था कि इतना प्रोटोकॉल अल्लाह ताला की करम नवाजी है जो उसने मुझे दी। I remember when I went to Gambia, the amount of respect that the president of Gambia gave me, his main chief protocol officer said that no one, the protocol that you have got, even the heads of state don't get. I went to Indonesia and I could see that when I landed, when I reached my hotel, after every 50 meters there was a policeman. So from the time my destination, where I landed, to my destination, that is the hotel, there were hundreds or thousands of policemen on the street. I was shocked. डॉक्टर जाकिर नाइक का कहना था कि मेरा यह बताने का मकसद यह है कि सिर्फ गुलकारों और इन्फ्लुएंसर्स के ही लाखों करोड़ों फॉलोअर नहीं होते। मुझे भी अल्लाह ताला ने एक दाई की हैसियत से यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम लाखों करोड़ों फॉलोअर दिए। मेरे फेसबुक पर 23 मिलियन से ज्यादा फॉलोअर हैं। कोई इंग्लिश स्पीकर नहीं जिसको अल्लाह ताला ने 23 मिलियन फॉलोअर दिए। ये नमूदो नुमाइश नहीं, ये पैगाम है कि अगर आप अल्लाह ताला के रास्ते पर चलें तो आपको बहुत ज्यादा मिलता है। इतना कि चंद ही लोग इस मकाम तक पहुँच पाते हैं। मैंने कई मरतबा अपने लेक्चर में बताया कि मेरे पास एक टोयोटा इनोवा कार है। इससे बड़ी कार मैं ले सकता हूँ मगर मैं नहीं लेता। हर साल मैं कई मिलियन रियाल कमाता हूँ। रोल्स रॉयस या मर्सिडीज भी अफोर्ड कर सकता हूँ, मगर सोचता हूँ कि टोयोटा इनोवा से ज्यादा महंगी कार मुझे नहीं चलानी चाहिए। ये हराम नहीं मगर मुझे सही भी नहीं लगता। And I've told that many times in my lecture that I own a Toyota Innova car. That is the maximum. I said I cannot buy a more expensive car than this. Why? Because I feel above this will not be good. It's not haram. Allah has blessed me when I am earning millions of ringgit and millions of riyal every year. So easily I can afford a Mercedes, or I can even afford a Rolls Royce, the amount that Allah has blessed me. But I own a Toyota Innova car. That's the maximum. I think above this
will not be good. डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि अल्लाह ताला ने मुझे इतना नवाजा है कि जितना भी शुक्र अदा करूं कम है। मैं कतर में फुटबॉल वर्ल्ड कप के लिए गया था। वहां मैंने वर्ल्ड कप के लिए एक लग्जरी रेंट ए कार कंपनी शुरू की। अल्लाह ताला के शुक्र से हमारे पास 130 लग्जरी कारें हैं। रोल्स रॉयस, मर्सिडीज, बेंटले, लैम्बोर्गिनी समेत दुनिया की लग्जरी तरीन गाड़ियां थी। पीस रेंट ए कार के पास जो कारें थी, इनमें सबसे सस्ती कार भी इस टोयोटा से 3 गुना महंगी थी, जो मैं अपने जाती मकसद के लिए इस्तेमाल करता हूँ। जब मैं कतर में अपनी बेटी से मिलने के लिए जाता था तो सबसे सस्ती कार लेकर जाता, जो मर्सिडीज ई क्लास थी। क्योंकि वहाँ मेरे पास जाती गाड़ी नहीं थी तो किराया बचाने के लिए मैं पीस रेंट ए कार से सबसे सस्ती कार लेकर जाता रहा। वर्ल्ड कप खत्म हुआ तो कारोबार मुनाफा बख्श नहीं रहा, ना कुछ बचता है ना ही पल्ले से जाता है। मगर जब भी कोई दाई कतर में जाता है तो ये कारें उनके लिए बिल्कुल मुफ्त होती हैं, इन्हें इसका किराया नहीं देना पड़ता। And we started a luxury car company in Qatar for the World Cup, and it happened to be the largest luxury rent-a-car. And by Allah's grace, we owned 134 luxury cars, from the top models, from Rolls-Royce, Lamborghini, Bentley. At the same time, any dai that comes to Qatar, whether he be an Arabic dai or an English dai, if he is an Islamic worker, these cars are complimentary. And many a times, many dais have come from different parts of the world. We give them the best of cars, not luxury car, super luxury car. नाज़रीन, डॉक्टर साहब ने बताया कि जनूबी अफ्रीका में एक मरतबा एक शख्स ने मुझे अपना जेट तैयारा देने के लिए कॉल किया। मैंने कहा कि आप इसके बदले की कीमत चंदे में दे दें, तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं मशहूर शख्सियात को जेट तैयारे में बिठाता हूँ तो एक दाई को बिठाने से मुझे सवाब मिलेगा। डॉक्टर साहब का कहना था कि मेरा वो तस्वीर पोस्ट करने का मकसद था कि मैं दुनिया को बताऊं कि अल्लाह ताला अपने रास्ते में चलने का कितना बड़ा इनाम दे रहा है। दिखावे के लिए नहीं, हौसला अफजाई के लिए अगर आप ऐसी चीजें दिखाते हैं तो इसमें कोई मजायका नहीं। मेरे बच्चे दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में सफर करते हैं। वो 10 स्टार होटलों में भी रहे मगर उसी वक्त सस्ते होटलों में भी रहे। हमने उन्हें सादा जिंदगी गुजारने की तरबियत दी। मेरा और बीवी बच्चों का माहाना खर्च $500 है, इससे ज्यादा नहीं। हम सादा जिंदगी गुजारते हैं मगर वहीं अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करते हुए हम नहीं देखते कि कितना खर्च हो रहा है। हमारे हर अमल का बुनियादी मकसद अल्लाह ताला की रजा होना चाहिए। फिर आप प्राइवेट जेट में बैठे या इकोनॉमी क्लास में, इससे कोई किसी को फर्क नहीं पड़ता। नाज़रीन, आज की वीडियो के बारे में आपकी राय क्या है? कमेंट सेक्शन में जरूर आगाह कीजिए। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।